तो फ्रेंड्स, काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए गिलोय स्टिक्स, अजवाइन, कच्ची हल्दी, शहद, अदरक, तुलसी के पत्ते, लौंग और दालचीनी। तो चलिए अब इसका काढ़ा बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले एक बर्तन में 2 गिलास पानी गर्म होना रख दीजिए। अब इसको हल्का सा इसमें बॉईल आने दीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, अब इसमें हल्का सा बॉईल आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन, ये काढ़ा हम 2 लोगों के लिए बना रहे हैं। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं कच्ची हल्दी, इसके बाद हम इसमें सिनेमन स्टिक डालेंगे। एक ही सिनेमन स्टिक डालनी है, इसमें काफ़ी है। तुलसी के पत्ते, दो 3 लौंग, एक ये गिलोय स्टिक, और ये हमने इसमें छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाल दिया है। इन सबको बॉईल होने देंगे। 5 से 7 मिनट तक इनको बॉईल होने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास साबुत काली मिर्च है तो उसको हल्का सा क्रश करके डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, इसे 5 से 7 मिनट हो गए हैं उबलते हुए, और अब ये रेडी हो गया। अब हम इसे बंद करके ग्लास में डाल देंगे। इस मिश्रण को फेंकना नहीं है। ये देखिए, इससे हम एक बार और काढ़ा बना सकते हैं। अब हम इसमें, अगर आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा हनी मिला लीजिए, और अगर आप इसको ऐसे ही पीना चाहें तो ऐसे ही पी सकते हैं। हमारा ये इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा रेडी है।